Good morning YouTube. Welcome back to the first vlog of 2021. और आज हम लोग जा रहे हैं ऑल KTM राइड पे. सो ये खड़ी है हमारी धन्नो. आज की राइड का फर्स्ट पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन है ये हेलमेट. ये मैंने नया ही ख़रीदा है अभी रिसेंटली. इसमें मैंने ये अपना कैमरा माउंट कर लिया है. एक्चुअली मैंने यहाँ पर कोई चिन माउंट स्पेशली अलग से नहीं लगाया है. ये मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा था. ट्रायंगल टाइप का ये कैमरा माउंट है. मतलब इसके लिए आपको कुछ अलग से चिन माउंट लगाना नहीं पड़ता था. इसी में ही काम चल जाता है. मेरा भी फोटो है। हाँ ठीक है भाई, धन्यवाद राइडर टू विश दिस यूट्यूबर सो फेमस यूट्यूबर। मेरा इनका सब्सक्राइबर मेरे से ज़्यादा है। और अपने शिशुन भाई स्पेशली फ्रॉम मुंबई। सो अभी हम लोग पहुंच चुके हैं। ये रहा फुग्गा बलून, द बलून डैम।
खुगदा डैम है एक्चुअली। खुगदा डैम। जगह अच्छी है, मतलब होता है ना कभी जो जगह एक्सपेक्ट नहीं करो, जो एक्सपेक्टेशन कम होती है वो जगह अच्छी निकल आती है। वही है। देखो यहाँ पे इधर ठंडा पानी है यार, गर्म पानी। आओ यार नीचे आओ। आता हूँ, जान जोखिम में डालनी पड़ेगी। हम लोग पहुँच चुके हैं खुगदा डैम, और एक्चुअली यहाँ पर हम लोग चल रहे हैं पूरे पानी में। ये देखो पूरा पैर डूबे हुए हैं पानी में। थोड़ा पानी ज़्यादा है कहीं कहीं पर, बट हम लोग आगे जाने वाले हैं। थोड़ा सा रिस्की होता है अपोजिट ले तरफ चलना, इधर पानी थोड़ा ज़्यादा है। राजिम से आगे बढ़ेंगे जब आप, तो करीबन जब आपका 20-30 किलोमीटर क्रॉस करने के बाद ये पौंड गांव आता है। तो यहाँ पौंड के पास आपको, ये पौंड गांव से आप अंदर मुड़ेंगे तो वहाँ पर आप किसी से भी पूछेंगे खुगदा डैम। ये खुगदा डैम ये जगह है एकदम नेचुरल, और सबसे ख़ास बात ये है कि यहाँ पर पानी जो है वो थोड़े लेवल पे है। देखिए सबको टक्कर लगा। हाँ अब हो जाएगा। द समीर व्लॉग्स। नदी कौन सी है ये वाली? कुकदा। नदी भी कुकदा है। डैम का नाम कुकदा, नदी कुकदा है। ओके, GoPro लेके आ रहे क्या? ये है टोटल व्यू। पेडिक्योर बोलते हैं ना कुछ, वो जो पेडिक्योर ले रहा है, पेडिक्योर। उल्टा करके ही है क्या? ठीक है ना? अभी हम निकल रहे हैं रिटर्न जर्नी के लिए। यहाँ से थोड़ा आगे जाके हमारा लंच का वेन्यू है। वहाँ से लंच करने के बाद हम आगे निकल लेंगे वापस रायपुर के लिए। अभी बज रहे हैं दोपहर के ऑलमोस्ट सब खा के ख़त्म कर चुके हैं। नहीं मैं खा रहा हूँ। अभी पापड़ भी खा रहे हैं। अगली बार इनको KTM राइड पे नहीं बुलाया जाएगा, देख लेना। ये सारा खाना खत्म कर देते हैं, बजट बढ़ा देते हैं ऐसे लोग।